guys, today we are going to make a video and you will surprise and it will be very fun. Okay, now let me show you. We have this line colorful boxes and this white shoes. I cannot right now. First we have to talk to you. You don't know what is this? You know, I just go to the shop and buy something. We buy these two boxes of shoes. Let me just show you right now. Let's go open the white one or the colorful line one. Okay, let's go open the white one. Let me show you. This is the white box. You already see it like this, right? This is my white shoes. You will like it. It's very nice. You will like it too much, and it's very nice. I like it. But there's already dirty. Dirt. Because you wear them already. Okay, let's go put. Okay, I just want to show you. The box is very nice. It's white color. If this same color, you have to put in a white box. I like this white box. It's so nice. Now let's go open the colorful ninth one. You'll be surprised. It's school shoes. They are school shoes. I said shoes. No. It's shoes. It's my black color school shoes. Let me show you them. They are so big. That's why they can. They are my one. I like them. I will just put the dirt. Just joking. These are my black shoes. They are already new, so that's why I have to show you them. Because last time that you see it, you cannot see that. So let me just put in the box and let me show you my pen. Where's my pen? You have to get the pen now. Just look properly. Where did you keep your pen? It is right in front of you. It's right in front of you. It's over here. How did it teleport? Okay, let's go put these boxes. You already see them. This is my pen. I just put it here. And I don't know where did it come from. And this is my pen. It's blue color. I need to go school. So let me show them like that. Yeah, show them. Yeah, like this. They are so bigger. I cannot show you in the phone right now. So let's go. First we have to show this. It's so big. I cannot show you right now. So this one thing is very bigger. You know what I have? Let's go open two of them and show you. That will be a great idea. Just remove this box. Let me just see. It's now looking nice. This is a black shoes. Let me just put it here. Outside. And I have an idea. You will look crazy. Let me just put this box here. Oh, my box! It's not broken right now. I'm just kidding. यहाँ पे रख देता हूँ. This is my shoes. They are white. They are two same sizes. I like them. They are so much white. I like them. So let's go put. I cannot put it right now because it's dirty. So I have to wash this next day. So I got the black shoes. Let me show you. They are already clean. We did not use them right now. So it's so soft. I like them. That's all? My babies. I like babies, and you subscribe and don't forget to click the bell. And today we are going to talk lots of things. Okay, let's go put these away. Get away, you stupid piece. This is too crazy, no? Let's go just put them and Can I talk now? You cannot talk right now. First I have to wait. Okay, I cannot talk, guys. He will not let me talk. मुझे बोलता है आप हमेशा बोलते रहते हो, मुझे नहीं बोलने देते वीडियो में. तो मैंने कहा चलो आज इसको ही बात करने देती हूँ. इसका स्कूल शुरू होने वाला है 1 सितंबर से. तो हमने शॉपिंग शुरू की थी. तो ये अपनी शॉपिंग को शो ऑफ करने के लिए आया है.
ये सारा सामान हमने मैक्स से खरीदा है। मैक्स इज अ गुड स्टोर, ऑफर लगी हुई थी। ओके Okay. सी ही वोंट लेट मी टॉक। I just put them there and my blue pens over there in the fence. ओके Okay, we are going to talk loads of. Last time you see that video, you liked it too much likes, and my mother has lots of videos. She makes subscribers. Now she's a subscriber. I'm only a. I want to be a dirt subscriber. Dirt subscriber, man. I like dirts. ओके I don't like diamonds anymore. I like dirt only. Dirt is only mitti. मिट्टी अच्छा My mother has too much stuff and she buys with too much coins and she wastes always. I know that. वेरी बैड आहान, सारी ये बातें मत करा कर। मेरी मम्मी पैसे बर्बाद करती है। कब करती है तेरी मम्मी पैसे बर्बाद? बहुत ही खराब है ये तो यार, कितना खराब है यार, कितना खराब है ये। अरे रखो यार ये तो बहुत वो है यार, क्या है अपनी तारीफें और अरे मम्मी। रखो अच्छा मैं कुछ नहीं कह रही, अरे मैं वीडियो के पैसे नहीं बोल रहा हूँ। तो तुम ये तो कह रहे हो ना मेरी मम्मी पैसे वेस्ट करती है। मैंने कब पैसे वेस्ट किए हैं भाई, आप बताओ मुझे पहले। ये बाय करते हैं एक्सपेंसिव वाले और वेस्ट करते हैं मेरी क्यूटी वाली मम्मी। अच्छा जी मेरी Let's go make a baby. Make baby Let's go talk more. अच्छा बोलो बोलो। Today we are going to talk lots of and we are going to talk very nicely. ठीक है Okay, let's go. You are a new. उनको नहीं पता न्यू, ठीक है? कोई अच्छी बात करो, वो गेम्स नहीं खेलते सब, ठीक है? और गेम्स खेलना अच्छी बात नहीं होती ऑल अरे- टाइम्स। अरे मेरी क्यूटी मम्मा बता रही है। मेरी क्यूटी मम्मा बता रही है, मैं यही बता रही हूँ कि गेम्स खेलना अच्छी बात नहीं होती। अरे एक मिनट, सुन लो मेरी चैटर वीडियो बॉक्स। खराब कर रहे हो बस। नहीं कर रही यार खराब, अरे सबको सब नहीं। कर- अच्छा जो मैं नहीं कर रहे हैं, बता, जो आप कर- आप मेरी पोल खोल रहे हो तो मैं भी आपकी पोल खोल रही हूँ ना। आपने कहा मेरी मम्मी अरे पैसे तो खराब मत करती है। करो। अरे रहन दो तुम, छोड़ो तुम। जो कर रहे हैं, जो मैं कर भी रहे जोक ही कर रही हूँ, मैं भी जोक हाँ, ही कर मैं- रही हूँ। चलो। देखा इसका कुछ भी कह के मैं जोक ही कर रहा हूँ, ठीक है? हाँ, जोकिंग हम जोकिंग वाली वीडियो बनाते हैं। अभी मैं talking करूँ? लॉट्स तुमने टॉक नहीं अच्छा करोगे ठीक है, तुम। ओके ओके फाइन फाइन, आप किसी से टॉक आज हम लॉट्स ऑफ तुमको बहुत फन आएगा। आज हम जोकिंग करने वाले हैं। आज जोकिंग वीडियो मैंने कविता नहीं बनानी है, तो फिर मम्मा ने भी नहीं बनाई थी। चलो फिर बनाते हैं। मम्मा तुम वीडियो कर दो। जोक कर रहा हूँ, जोक है। अच्छा ठीक है। हम जोक वीडियो बना रहे अच्छा हैं। पापा क्या कर रहे हैं तेरे? कराटे से स्लीप कर रहे हैं। ओए अम्मी ने देखा ना बहुत डांट पड़ेगी दोनों को। और क्या? कैसी कैसी बातें कैमरे पे बता देता है यार, कसम से जूते डलवाएगा घर वालों से। अरे पापा ऐसे सोते हो। एकदम से कराटे की आवाज भी आती है इतने बड़े बड़े, तो फिर हम मैगी भी खाते हैं वो अभी। नहीं वो तो ठीक है, मैगी भी नहीं पर अरे नहीं जोक कर रहे हैं, जोक है। जोक कर रहे हैं। पापा के खराटे जोक है, ठीक है? सीरियस मत ले लेना। नहीं, पापा के कराटे जोक नहीं है। कैसे मारते हैं पापा कराटे, बताना सबको। अच्छा तो डिस्टर्ब होता है जब आप सोते हो फिर? डिस्टर्ब होता है कराटों से? मैं ऑल टाइम आईज ओपन करके ही सो जाता हूँ बस। अच्छा आईज ओपन करके लेट जाता हूँ, तो फिर मैं उठ के तो फिर मैं मेरे टॉयज मेरे फेंक देता हूँ। अच्छा। फिर नॉइस नहीं, पापा नहीं उठते। ओ पापा को नहीं पता चलता, चलो अच्छी बात है, दैट इज तो गुड। फिर जब उठ जाते हैं तो फिर मैं भाग के सो जाता हूँ। मैं भाग्य से कुछ भी बोल रहा है मतलब। चलो बंद कर दे वीडियो, सबको बाय बाय। नहीं अभी चलो अब हम और वीडियो बनाते हैं। मैंने क्या बोला था, लॉट्स ऑफ टॉक करेंगे ना, चलो, जो अब जोक करते हैं हम। चलो करो, तुम करो। हाउ आर यू डूइंग मिस्टर? I am good, mister. How are you? You freaking god! You are freaking crazy boy. Joking.
Joking. आज हमने सॉन्ग भी सुने थे। कौन से वाले सॉन्ग सुने थे? You're a sir, my sir. वो क्या होता है? सर होते हैं ना कैप्टन। यार मुझे नहीं पता वो सारा कुछ, पता नहीं आप कहाँ से लाते हो ये सारा कुछ। अरे सर, सरफ नहीं, सरफ वॉशिंग के लिए होते हैं और सारा आर से बोला है ना सारा। चलो ठीक है ठीक है। सर, सर कैन यू हेल्प मी सर? इसका कुछ नहीं पता चलता, जो भी मर्जी बोलता है, ये क्रेजी सा है ये मुंडा साडा। चलो अभी मैं बंद करी हूँ वीडियो। अरे मत बंद करो, मना नहीं है। तो कुछ बोलो, काम का सारे बोर हो रहे हैं। हाँ चलो, बोरिंग। बोरिंग नहीं होना, सबको एंटरटेन करना है, कोई बात करनी है अच्छी सी। अच्छा एक काम करते हैं। अच्छा एक मिनट मेरी बात सुनो पहले, मेरी बात सुनो पहले। 5 गुड हैबिट्स बता। अरे देखा अब नहीं बोलेगा। मत करो हमने अब, मैंने बोला ना नहीं करना। अब बस करो इस वीडियो, मैं एडिट कर दूंगा वीडियो को। तुम ऐसे अच्छा 1 गुड हैबिट तो बता दो, ओनली 1। नो बीटिंग। वो तो आप रोज ही बोलते हो, पर आप फिर भी चलो नहीं बताती मैं, छोड़ो कोई बात नहीं। चलो वीडियो एंड करूंगा मैं। चलो आज हम फनी वीडियो बनाएंगे, तुमको बहुत अच्छे लगेगा। चलो बनाओ फिर, वो तो वेट कर रहे हैं कब तुम फनी वीडियो यू बनाओगे। डॉक्टर, यू डॉक्टर, यू डॉक्टर, यू टीचर, यू टीचर, यू टीचर। यू मम्मा क्यूटी मम्मा, यू क्यूटी फनी मम्मा। चलो गाइस ये आपको पकाता रहेगा, अभी हम वीडियो बंद कर रहे हैं। Mr. Fluff and Muffins. ऑलराइट गाइस, Mr. Fluff and Muffins, Mr. Fluff and Muffins. मेरे फेवरेट Mr. Fluff and Muffins. Mr. Fluff and Muffins. मिस्टर फ्लफी बफिन्स। Cute. चलो क्यूट होता है। चलो गाइस, नहीं अभी नहीं, नहीं तो फिर मैं एंड कर दूंगा वीडियो को। चलो यार कर लो। मैं नहीं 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 तुम बात करो। चलो चलो तुम बात करो। चलो आप बहुत बात करेंगे। करो फिर करो, क्या बात करनी है बोलो। चलो आप क्या करें हम? चलो कर लो बात, में साइड हो जाती हूँ। चलो मैगी फ्रेंच फ्राइज, रॉक पेपर पेंसिल, सिजर्स। मम्मा, बोर हो जाएंगे सारे। मम्मा, रॉक पेपर पेंसिल, मम्मा टी शर्ट, रॉक पेपर पेंसिल, क्यूटी क्यूटी मम्मा। वो कैमरे में नहीं दिखेगा। अरे आ जाओ ना यहाँ पर। नहीं नहीं मुझे नहीं आना। तुमने वीडियो एंड कर दी, चलो आ जाओ। नहीं मैंने वीडियो एंड नहीं करी, मैंने वीडियो एंड नहीं करी और सीधे होके बैठते हैं कैमरे पे, ठीक है? बंदे का पुत्र बन के बैठते हैं। आपको पता है रात के कितने बजे हुए हैं इस वक्त? ये कितने बजे इसने लाइट ऑन कराई है, मुझे बोला कपड़े चेंज अरे कर। बंद कर। आप बात ही नहीं अरे मेरे को कुछ बोलना है। बात नहीं करने देते जब तुम मेरे मम्मा कुक कर रही थी तो फिर मैं सो रहा था, एक आवाज आ रही थी तो फिर मैं डर के ही उठ गया था। हाँ कुकर की सीटी बजी थी क्योंकि मैं खाना बना रही थी सुबह सुबह उठ के। ये उठ मैं के आ गया सो- किचन में। मैं सोचा था रीम की आवाज थी। अच्छा हाँ? रीम इसकी फ्रेंड है, सामने रहती है हमारे घर के। पता नहीं क्या हो गया था, एकदम से सीटी मारी ही खराब हो गई है। नहीं ये सीटी खराब नहीं हुई है, सीटी बजती है जब खाना बनाते हैं हम कुकर में, ठीक है? चलो अभी नहीं चलो। नहीं नहीं नहीं, हम एंड नहीं करेंगे। जब किसी ने लाफ करा आपने कर तो दिया लाफ, चलो। अच्छा नहीं करी, नहीं अच्छा नहीं करती। देख लो अब मेरे साथ क्या होता है, रोज मेरे साथ यही हो रहा होता है। मम्मी वीडियो बनाओ, मम्मी वीडियो बनाओ, मम्मी वीडियो बनाओ, बंद नहीं करनी। हाँ कुछ बात तो करो फिर, बात तो स्टैचू। उनको क्यों स्टैचू कर रहे हो सबको? मेरे को करना है, मेरे को स्टैचू बनना से। क्यूटी मम्मा, मेरी क्यूटी। ये बड़े मक्खन मस्के मारता है मुझे क्यूटी मम्मा, ठीक है? चलो अभी गुड नाइट है सबको, अपना ख्याल रखो। ओके बाय बाय, I love you and subscribe to this video and don't forget to click the bell and subscribe too much and otherwise I'll cry all night. नहीं नहीं you don't cry, they will subscribe. चलो they will subscribe. Goodbye. No no no, please no, please. Okay, this video ends if it get on 16. The time will count on 16 and 10. सब बोर हो चुके हैं, किसी को Okay, ये let's वीडियो go नहीं देखनी? play. किसने देखनी है बता देना आगे से, नहीं तो फिर इसकी वीडियो ना बनाऊं मैं, ठीक है? नहीं,
अच्छा नहीं मैं कह रही हूँ वीडियो बनाएंगे। नहीं नो चलो जोक कर जोक कर मेरा मसाला चलो अभी गुड नाइट बोल दे सबको। अभी नहीं क्या हो गया? बहुत बड़ा ड्रामेबाज है। ये क्या हो रहा है? गुगु चलो अभी बंद कर दे। बेबी गुड नाइट। कैसे बोल रहा हूँ मैं? गुगु चलो गुड नाइट। गुगु गुड नाइट गाइस। ओके